आपने कभी ना कभी ये आवाज़ तो सुनी ही होगी। आज जानते हैं इसके पीछे का राज। ये छोटा सा इंसेक्ट अपने पंखों को रब करता है। इसकी एक साइड पर छोटी रिजेस और दूसरी पर हार्ड एजिस होती हैं। जैसे ही एजिस रिज पर ग्लाइड करता है, एक क्लिक साउंड निकलता है और जब ये स्पीड से रब करता है तो ये क्लिक साउंड मिलकर बनता है चिरपिंग साउंड और ये अपने विंग से साउंड को एम्पलीफाई करता है ताकि वो साउंड लाउड हो सके और ये सिंगल से मिंगल हो सके। चक्कर बाबू भैया, औरत का चक्कर।